दोस्तों आ गया 5105, इसके बारे में थोड़ा बताएंगे। ये आपका 40 HP का ट्रैक्टर है। अच्छा 40 है। इसका इंजन भी आपका सेम है। अच्छा ये भी 3 सिलेंडर में आपको जी। गेयर बक्सा इसका आपका हाई लो मीडियम वाला है। अच्छा 4 हाई के, 4 रिवर्स के, 4 आपके लो के। जी ये सबसे बेस्ट ट्रैक्टर है आपका किसान के लिए, आपका 5105 और 5036D। जी जी। 7 फुटा रोटावेटर किसान अपने लिए खेत में अपने काम के लिए कैसे ही चलाए। 7 फुटा खींच लेगा, चला रहे हैं लोग। जब इंजन ही सेम है इनके, ताकत वही है तो और क्या, ये क्या फ़र्क पड़ेगा। ये ट्रैक्टर ऐसा है, अगर मान चलो अगर इस पर लोड भी पड़ेगा तो ये अपनी कैपेसिटी के हिसाब से 75 HP तक निकाल सकता है। अच्छा अच्छा। लेकिन उस कंडीशन में क्या होता है, अपना तेल बढ़ा देगा। जी जी, अपने आप ही जी लोड पड़ेगा, अपने आप ही इसका तेल बढ़ जाएगा, तेल बढ़ेगा, ताकत बढ़ एक बार यहाँ जाएगी। दिखाओ ना, मैं यहाँ के लिए बता दूँ। ये हमारे जॉन डियर में क्या होता है, 2 जगह प्लांट लगे हुए हैं आपका, एक तो देवास में, एक पुणे में। अच्छा ये जो 1PY लिखा हुआ है, P का मतलब है आपका पूना। अच्छा। और अगर यहाँ पे 1VY आता है तो मान चलो वो देवास का बना हुआ ट्रैक्टर है। सबसे बड़ी खास बात है, कुछ किसान भाइयों को ये गलतफहमी हो जाती है। जैसे हमने उनको कहा भाई ये 5105 ट्रैक्टर है और इसकी पावर 40 है, तो बहुत सा बंदा ये यहाँ पे देखता है 25.8 पावर HP। तो ये मैं किसान भाइयों को बता देना चाहता हूँ कि ये मैक्स PTO पावर है। अच्छा PTO पावर तो हाँ समझ होती है। ये आपकी PTO पावर है। जी जी। तो सब पे ये लिखी हुई है, कुछ फर्क है सब पे की ऐसे लगभग आपकी 45 HP तक PTO पावर सबकी सेम है। अच्छा इस पर कुछ ज़्यादा लिखी हुई है। हाँ, इसमें ये 50 HP का है ना, इसमें आपकी 31 होगी। 31.3 और ये ओब्लिक 42.6 क्या है, क्या PTO? सर? 50 की। दोस्तों यहाँ मुजफ्फरनगर में 5105 40 HP, 50/50D 50 HP, और आपका ये 50/45 पता है 45 HP है। 50/45D आपका 50/45 में। ये 45 HP में है और ये 50/36 36 HP में सभी मॉडल खड़े हुए हैं। कितना अच्छा लग रहा है इनको देखकर। आपको हमारी वीडियो जरूर पसंद आई होगी। नमस्कार।